Welcome my dear friends. I am welcoming you in my channel Knowledge to Educate. तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं हार्ट सर्कुलेशन, कार्डियक सर्कुलेशन। कार्डियक सर्कुलेशन स्टार्ट करेंगे। पूरी बॉडी में कैसे ब्लड सर्कुलेट करती है, कैसे हार्ट से ब्लड निकलती है और पूरे बॉडी तक जाती है, पूरी पाथवे पढ़ेंगे, पूरा सर्कुलेशन सिस्टम पढ़ेंगे। उसको आज स्टार्ट करते हैं। तो कार्डियक सर्कुलेशन स्टार्ट करते हैं और पहले हार्ट को पढ़ते हैं। पहले हार्ट को थोड़ा समझेंगे, उसके बाद सर्कुलेशन पढ़ेंगे। तो देखिए हार्ट क्या है। हार्ट इज ए फिस्ट शेप्ड हॉलो ऑर्गन सिचुएटेड इन thoracic cavity in between lungs, mediastinum, slightly tilted to the left। तो हम क्या जानते हैं, हार्ट जो है एक फिस्ट शेप। फिस्ट समझते हैं आप लोग, मुट्ठी। फिस्ट का मतलब मुट्ठी होता है। अगर अपने हाथ को आप मुट्ठी बांध लें, उस शेप का आएगा। तो फिस्ट शेप्ड हॉलो ऑर्गन है, क्योंकि इसके अंदर ब्लड भरा रहता है ना। हॉलो अंदर से खोखला रहेगा तभी तो ब्लड भरेगा। तो हॉलो ऑर्गन सिचुएटेड इन थोरेसिक कैविटी। थोरेसिक कैविटी में मतलब कि अपर वाले पार्ट में, हमारे चेस्ट वाले रीजन को थोरेसिक, चेस्ट वाला जो रीजन है, रिब केज के अंदर जितना पार्ट है उसको थोरेसिक कैविटी में आते हैं। थोरेसिक कैविटी पे इन बिटवीन लंग्स, तो दो लंग्स है हमारे बॉडी में, दोनों लंग्स के बीच में होता है। और उस बीच वाली जगह को क्या कहते हैं, मीडियास्टाइनम। दोनों लंग्स के बीच में जो जगह है उसको मीडियास्टाइनम कहते हैं। और उसी मीडियास्टाइनम में हमारा हार्ट प्रेजेंट होता है, जो कि थोड़ा लेफ़्ट साइड की तरफ टिल्टेड होता है। इसलिए तो हम कहते हैं हमारा दिल लेफ़्ट साइड में है, ये थोड़ा सा टिल्टेड होता है उधर, इसलिए कहते हैं। और इट इज़ अबाउट 300 ग्राम। तो हमारा हार्ट का वेट कितना है, 300 ग्राम। जैसे मेल फीमेल में अलग अलग होता है। मेल में लगभग 310 ग्राम के आसपास, फीमेल में 225 ग्राम के आसपास, तो अप्रॉक्स 300 ग्राम। अब लेयर्स ऑफ हार्ट वाल जो हमारा हार्ट है उसका वाल का लेयर्स, हमारी हार्ट 3 लेयर से बनी हुई है। उनके क्या नाम है, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। पेरिकार्डियम हमारी जो है सबसे बाहरी वाली लेयर है। हार्ट की सबसे बाहरी वाली लेयर को पेरिकार्डियम कहते हैं। मायोकार्डियम नाम से ही, मायो मसल, एक कार्डियक मसल से बनी हुई लेयर है। कार्डियक मसल से बनी हुई लेयर सबसे मोटी लेयर है मायोकार्डियम, क्योंकि मायोकार्डियम का ही काम होता है कॉन्ट्रैक्ट करवाना हार्ट को। कॉन्ट्रैक्ट, रिलैक्स, ये मायोकार्डियम ही करवाती है। क्यों? ये कार्डियक मसल जो है इनवॉलेंट्री मसल होते हैं, ये खुद ही कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते हैं। इनको कोई नर्वस सप्लाई की ज़रूरत नहीं होती। तो हमारे कार्डियक मसल ऑटो जेनरेट करते हैं इम्पल्स को और खुद ही कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते रहते हैं। एंडोकार्डियम सबसे अंदर वाली लेयर और एंडोथेलियल सेल्स की बनी होती है। देखिए जो पेरिकार्डियम है, हमने देखा अभी क्या, मायोकार्डियम जो है कार्डियक मसल है, एंडोकार्डियम एंडोथेलियल सेल्स के बने होते हैं। और पेरिकार्डियम के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। पेरिकार्डियम ये सबसे आउटर लेयर है। तो पेरिकार्डियम जो है पेरिकार्डियम अपने आप में 2 लेयर से बनी है, एक सैक बनाती है। बाहर वाली जो लेयर है पेरिकार्डियम डिवाइड होती है 2 लेयर में, और जो सबसे बाहरी लेयर है वो फाइब्रस पेरिकार्डियम, हाँ फाइब्रस पेरिकार्डियम। और सेकेंड लेयर इज सीरस पेरिकार्डियम। सीरस पेरिकार्डियम कंटिन्यूअस फोल्डेड रहता है और 2 लेयर में फोल्ड होता है ये। तो सबसे अंदर वाली लेयर विसरल पेरिकार्डियम, उसको एपिकार्डियम भी कहते हैं। और विसरल से जो बाहर की तरफ होगी वो पेराइटल पेरिकार्डियम। ठीक है। तो फाइब्रस पेरिकार्डियम जो है, इसका काम क्या है कि हार्ट हमारे अपने पोजीशन पे बना रहे। कभी मान लो एक्सरसाइज कर रहे हैं हम,
तो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स ज़्यादा होने लगेगा, क्योंकि कार्डियक आउटपुट ज़्यादा चाहिए, ब्लड का फ्लो ज़्यादा चाहिए ना बॉडी में जब हम एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो हार्ट ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर रहा है, तो कभी ऐसा ना हो कि डिस्टेंशन हो जाए, हार्ट थोड़ा ज़्यादा फैल जाए। तो फाइब्रस पेरिकार्डियम उसको अपनी जगह पे शेप पे मेंटेन रखेगा, बचाने के लिए रहता है। सीरस पेरिकार्डियम क्या करता है कि हार्ट के बीच में 2 लेयर बन जाती है। हाँ, तो जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो दोनों लेयर आपस में फ्रिक्शन ना करे, इसके लिए ये सीरस फ्लूइड सिक्रीट करते हैं, और वो सीरस फ्लूइड क्या करते हैं, फ्रिक्शन से बचाते हैं। तो सीरस पेरिकार्डियम जो है 2 लेयर में, विसरल पेरिकार्डियम उसको एपिकार्डियम भी कहते हैं, और पेराइटल पेरिकार्डियम। ये थोड़ा और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए हार्ट, ये हमारी हार्ट रही, और ये हार्ट का वाल देखिए, इसको जूम करके दिखाया गया है। इसमें क्या है, सबसे हार्ट की सबसे अंदर की तरफ कौन सी लेयर है, एंडोकार्डियम, ठीक। बीच में कौन सी लेयर है, मायोकार्डियम। ये देखिए मायोकार्डियम, ये बीच की लेयर है। और सबसे बाहर की तरफ, तो बाहर में सबसे बाहर की तरफ यहाँ देखें आप, फाइब्रस पेरिकार्डियम है, सबसे बाहर की तरफ फाइब्रस पेरिकार्डियम। और उससे थोड़ा अंदर की तरफ चलेंगे फाइब्रस पेरिकार्डियम की तरफ से, तो पेराइटल पेरिकार्डियम। पेराइटल पेरिकार्डियम उससे अंदर विसरल पेरिकार्डियम, और विसरल पेरिकार्डियम पेराइटल पेरिकार्डियम के बीच में पेराइटल कैविटी, और इसी कैविटी में हमारे पेराइटल फ्लूइड यानी सीरस फ्लूइड प्रेजेंट रहते हैं, जो कि फ्रिक्शन से बचाते हैं। हार्ट कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करती रहेगी, आपस में फ्रिक्शन नहीं करेगी, तो जो फ्लूइड होती है फ्रिक्शन से बचाती है। तो आप देख सकते हैं विसरल पेरिकार्डियम और पेराइटल पेरिकार्डियम, बीच में पेराइटल कैविटी, ये तीनों लेयर मिलकर क्या बनाती हैं, सीरस पेरिकार्डियम। और ये फाइब्रस पेरिकार्डियम, सीरस पेरिकार्डियम प्लस फाइब्रस पेरिकार्डियम क्या बनाएंगे, पेराइटल वो मतलब पेरिकार्डियम बनाएंगे। तो ये पूरी लेयर हो गई पेरिकार्डियम की, ये मायोकार्डियम, ये एंडोकार्डियम। 3 लेयर पढ़ ली हमने। देखो मायोकार्डियम, ये बीच वाली लेयर सबसे मोटी है, ये मसल की होती है, यही हमारे हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट करवाती है। मस्कुलर लेयर, इन्वॉल्यूंटरी मसल होते हैं, कार्डियक मसल। तो फाइब्रस लेयर हार्ट को अपनी जगह पे शेप पे मेंटेन रहेगा, इसके लिए होती है। और ये सीरस पेरिकार्डियम फ्लूइड सिक्रीट करते हैं पेरिकार्डियल कैविटी में, वो फ्रिक्शन से बचाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। About 20 ml of pericardial fluid is present in pericardial cavity, which prevent from friction of layers of heart during contraction and relaxation. ये चीज़ मैंने आप लोगों को बता दिया। तो जो पेरिकार्डियल फ्लूइड होती है वह 20 ml होती है, नॉर्मली इतना ही होती है 20 ml, और ये प्रिवेंट करती है फ्रिक्शन से, ताकि हार्ट हमारे अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर सके। अब पढ़ेंगे सर्कुलेशन ऑफ ब्लड। ब्लड कैसे सर्कुलेट करती है पूरी बॉडी में, अब उसको पढ़ेंगे। हार्ट कैसे कॉन्ट्रैक्ट करता है, कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो कैसे ब्लड एओर्टा में जाएगा, पूरी बॉडी में जाएगा, उसको पढ़ेंगे। देखिए ये हमने बनाया, हार्ट हमारे 4 चैम्बर के होते हैं। तो 4 वर्टिब्रेट्स में सबके 4 चैम्बर के ही हार्ट होते हैं। तो 4 चैम्बर में जो राइट साइड होती है उसको राइट एट्रियम, RA लिखा हुआ, राइट एट्रियम, उसके नीचे राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट साइड में लेफ्ट एट्रिया, लेफ्ट वेंट्रिकल। ये 4 चैम्बर होते हैं हमारे, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। तब हम देखेंगे कि बॉडी में हमारी ब्लड कैसे जा रही है और हार्ट से कैसे निकल रही है। तो हमारे क्या होती है कि बॉडी से जितने भी ब्लड हैं, बॉडी हमारी टिश्यू हमारे यूज कर रहे हैं ब्लड को, वो ऑर्गन्स यहाँ पे ब्लड यूज़ कर रही है हमारी बॉडी, ब्लड यूज़ कर रही है। तो वहाँ पे क्या करेगी, ऑक्सीजन जितनी है टिश्यू ले लेंगे, और टिश्यू के पास जो CO2 होंगे, जो भी वेस्ट मटेरियल होगी, वो वापस उसी ब्लड में डल जाएगा। तो ऑर्गन्स के पास हमारे कैसे मिलेंगे, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलेंगे। ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जाएंगे, देखो राइट
एट्रिया। राइट एट्रियम में आएगी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कहाँ से आएगी? ऑर्गन से आएगी। और राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल, और बीच में यहाँ पे वाल्व होती है। वाल्व मतलब एक तरह से दरवाज़ा समझे आप, कि राइट एट्रियम में आया ब्लड और राइट वेंट्रिकल में जाने के लिए दरवाज़ा खोलेंगे तभी तो जाएगा। तो यहाँ पे एक्यूमुलेट होगा ब्लड, भरते जाएगा, भरेगा, फिर यहाँ पे प्रेशर पड़ेगा तो राइट वेंट्रिकल में आ जाएगा। फिर राइट वेंट्रिकल से जब ये राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी, राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करती है, और राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। तो जैसे राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो यहाँ से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू, ये पल्मोनरी आर्टरी है, जाएगी लंग्स में। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ चली गई? लंग्स, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। और लंग्स से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू आ जाएगी लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट एट्रियम में ऑक्सीजनेटेड ब्लड, लंग्स के पास ऑक्सीजनेटेड हो गई ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल से निकली, लंग्स के पास जा कर के ऑक्सीजनेटेड हुई। यहाँ ऑक्सीजनेटेड होने के बाद पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में आई, और लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में भी वाल्व होता है। तो यहाँ वाल्व मतलब आप एक दरवाज़ा समझे जो कि सिर्फ एक तरफ खुलती है ताकि यूनिडायरेक्शनल फ्लो हो सके ब्लड का। तो लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगी, लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आएगी। जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो वो जाएगा ब्लड एओर्टा में, और एओर्टा के थ्रू लेफ्ट वेंट्रिकल में तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया था, और ये एओर्टा के थ्रू आर्टरी, आर्टरी से आर्टेरियोल, फिर पूरे ऑर्गन में चली जाएगी ब्लड। ये है फ्लो। तो इसको हमें समझना है, अच्छे से समझेंगे। आइए एक बार फिर से दिखाते हैं आप लोग को ब्लड का सर्कुलेशन है। तो ऑर्गन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आएगी। राइट एट्रियम में ब्लड आने के बाद वाल्व ओपन होगा, पूरा राइट एट्रियम फिल होगा, उसके बाद वाल्व ओपन होगी। वाल्व ओपन होगी तो राइट वेंट्रिकल में आएगा। राइट वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स के पास जा कर के ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल, और लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा के थ्रू ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ पहुँच जाएगी? ऑर्गन्स के पास। तो हम देखेंगे ऐसे एक नॉर्मल रूल है कि आर्टरी जो होगी ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेगी, और वेन जो होगी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करेगी। ये रूल है, ऐसा ही होता है हमारे बॉडी में। जितने भी आर्टरी हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जाते हैं, और वेन जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है। यहाँ से राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड जा रहा है लंग्स के पास, ये जा रहा है पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू, और ये ब्लड कैसा है? डीऑक्सीजनेटेड। जिससे ऑर्गन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में आया, और वहाँ से राइट वेंट्रिकल में, और राइट वेंट्रिकल वही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स के पास लेकर जा रहा है। किसके थ्रू लेकर जा रहा है? पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू कैसा ब्लड जा रहा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। लेकिन आर्टरी क्या कैरी करती है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो यहाँ पे एक्सेप्शन हुआ ना, तो ये एक एक्सेप्शन हुई। इसको आपको ध्यान रखना है कि आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जाती है, पर यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जा रही है। और हमने क्या पढ़ा कि वेन जो है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जाती है, पर यहाँ पे देखिए लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन लेकर जा रहा है? पल्मोनरी वेन। तो ये वेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जा रही है। तो ये भी एक एक्सेप्शन है कि पल्मोनरी वेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर जाती है, जो कि वेन का काम है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करने का, और यहाँ पे ऑक्सीजनेटेड कैरी कर रही है। ये है। आगे देखते हैं, और जैसे जैसे आगे जाते जाएंगे इसको अच्छे से समझाऊंगा मैं। अभी आपको थोड़ा बहुत क्लियर हो गया होगा, थोड़ा और आगे चलते हैं और अच्छे से समझ में आएगा। ये देखें,
ये रहा हमारा हार्ट। इसके 4 चैम्बर आपको दिख रहे होंगे ये, तो आप देख सकते हैं ये रहा राइट एट्रिया, चैम्बर है 4 चैम्बर। तो ये रहा राइट एट्रिया, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रिया, लेफ्ट वेंट्रिकल, 4 चैम्बर होगा हमारे। अब आप देखेंगे, हाँ, हमारी बॉडी के हार्ट से लेवल, मैंने हमारे हार्ट के लेवल से जो भी बॉडी पार्ट्स नीचे की तरफ हैं उधर से ब्लड को, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को इन्फीरियर वेना कावा लाएगा, क्योंकि वेन का काम है लाना, और सबसे बड़ी वेन इन्फीरियर वेना कावा। तो हमारे हार्ट के लेवल से नीचे का पोर्शन यानी लेग्स से, एब्डोमेन से, उधर से ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो आएगा इन्फीरियर वेना कावा के थ्रू आएगा। और हार्ट के लेवल से ऊपर यानी ब्रेन से ऊपर से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगी वो सुपेरियर वेना कावा लेकर आएगा। तो हमारे बॉडी के अपर पार्ट से सुपेरियर वेना कावा ब्लड लेकर आएगा, और बॉडी के लोअर मतलब हार्ट के लेवल से लोअर पार्ट में लेग्स की तरफ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इन्फीरियर वेना कावा लेकर आएगा। और ये दोनों कहाँ डालेंगे? राइट एट्रियम में, ठीक। और एक और तरफ से आती है, हार्ट हमारी ब्लड सप्लाई तो कर रही है, कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, ब्लड सप्लाई कर रही है पूरे बॉडी को, पर हमारी हार्ट को भी ब्लड चाहिए होता है। हार्ट फंक्शन कर रही है, उसको भी तो फंक्शन करने के लिए ब्लड चाहिए, क्योंकि ब्लड में न्यूट्रिशन होता है, न्यूट्रिशन होगी तो एनर्जी होगी, एनर्जी चाहिए ही। ब्लड कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, उसको भी एनर्जी चाहिए, तो वो भी ब्लड लेता है। वो किसके थ्रू लेता है? कोरोनरी आर्टरी के थ्रू, और कोरोनरी आर्टरी एओर्टा से ही निकलती है, और यहाँ पे भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हो जाता है। हार्ट ब्लड को यूज़ करेगा तो वो भी तो डीऑक्सीजनेटेड होगा, और उसका ऑक्सीजन यूज करेगी तो वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी इधर ही आके निकल आती है कोरोनरी साइनस के थ्रू, कोरोनरी वेनस साइनस। तो कोरोनरी साइनस के थ्रू तो 3 जगह से राइट एट्रियम में ब्लड आई है। एक इन्फीरियर वेना कावा, इन्फीरियर वेना कावा लोअर बॉडी के पार्ट से, मतलब हार्ट के लेवल से लोअर पार्ट, जो भी लोअर बॉडी पार्ट्स हैं वहाँ से, और हार्ट के लेवल से जो उससे अपर बॉडी पार्ट्स हैं वहाँ से सुपेरियर वेना कावा ब्लड लेकर आएगी। और हार्ट का खुद का ब्लड जो डीऑक्सीजनेटेड है वो कोरोनरी साइनस के थ्रू, ये तीनों ओपन हुए कहाँ? राइट एट्रियम में। तो राइट एट्रियम में ब्लड आई। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाल्व लगी है, ये वाल्व है, ये यूनिडायरेक्शनल फ्लो करवाएगा, मतलब कि ऊपर से सिर्फ नीचे की तरफ ब्लड आएगा, नीचे से ऊपर की तरफ ना जा सके, नीचे से ऊपर की तरफ ब्लड ना जा सके, इसके लिए है ये। तो अभी हम देखेंगे ब्लड राइट एट्रियम में आई, राइट एट्रियम फिल हुआ, और यहाँ से ये जो वाल्व है ये ट्राइकस्पिड वाल्व होती है। ट्राइकस्पिड मतलब कि इसके 3 कस्प होते हैं, मतलब कि 3 फ्लैप्स, ये आप समझ लें 3 फ्लैप्स होगा। तो ये ओपन होगी ट्राइकस्पिड वाल्व, और राइट एट्रियम में ब्लड आ गया। अब राइट एट्रियम जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड आएगा पुल्मोनरी आर्टरी में। और यहाँ पे कौन सी ब्लड आ रही है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आई, यहाँ गई राइट वेंट्रिकल में, और राइट वेंट्रिकल से ये जाएगी पुल्मोनरी आर्टरी में, पुल्मोनरी आर्टरी से लेफ्ट लंग, और लेफ्ट लंग, राइट लंग, हाँ ये रहा लेफ्ट लंग की तरफ गई, और ये राइट लंग की तरफ गई। 2 लंग है हमारे बॉडी में, दोनों लंग्स के पास गई कौन सी? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और वहाँ से ऑक्सीजनेटेड होगी, ये लंग्स के पास गई। मान लें आप ये लंग्स है, लंग्स के पास O2 रिच है, तो ऑक्सीजनेटेड हुई, और वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड 4 पुल्मोनरी वेन्स, पुल्मोनरी ये लंग्स है, लंग्स से इस लंग से 2 वेन, और इस लंग से 2 वेन, दोनों से 2 वेन, यानी 4 पुल्मोनरी वेन के थ्रू ब्लड ऑक्सीजनेटेड होने के बाद लेफ्ट एट्रियम में आएगा, और इधर से भी 2, तो 4 पुल्मोनरी वेन ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आएंगी लेफ्ट एट्रियम में। और लेफ्ट एट्रियम के पास ये वाल्व है, ये होती है बाइकस्पिड, बाइकस्पिड यानी 2 कस्प, और इसको मिट्रल वाल्व भी कहते हैं। इसके 2 नाम है, बाइकस्पिड यानी मिट्रल वाल्व, या आर्टेरी और एट्रियो वेंट्रिकुलर
एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व भी कहते हैं। एट्रिया से वेंट्रिकल की तरफ आ रही है तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व भी कहते हैं। तो यहाँ से बाइकस्पिड वाल्व के थ्रू लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आने के बाद फिर क्या होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आई। लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आने के बाद जब ये लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये जाएगा एओर्टा में ब्लड, और एओर्टा से आर्टरी, आर्टरी से आर्टेरियोल, आर्टेरियोल से कैपिलरी, और कैपिलरी से पूरे बॉडी में चला जाएगा। तो ये एओर्टा से निकला, फिर ये नीचे की तरफ डिसेंडिंग आर्टरी, डिसेंडिंग एओर्टा पूरे बॉडी में चला जाएगा ऐसे। तो ये एओर्टा में ब्लड आया, ये जो ब्रांचेस हैं ये हार्ट के लेवल से ऊपर की तरफ ब्लड लेकर जाएंगे, यानी ब्रेन की तरफ लेकर जाएंगे। देख लिया आपने कैसे फ्लो होती है, और आगे एक बारी समझा देता हूँ थोड़ा सा। ये देखें, इसमें समझ आएगा आपको। बॉडी के लोअर पार्ट से ये इन्फीरियर वेना कावा, अपर पार्ट से सुपेरियर वेना कावा। अपर पार्ट से सुपेरियर वेना कावा ब्लड लेकर आया, नीचे वाली पार्ट से इन्फीरियर वेना कावा ला करके कहाँ खुली, राइट एट्रियम में। कोरोनरी साइनस भी आकर इसी में खुलती है। तो 3 जगह से राइट एट्रियम ब्लड आया, राइट एट्रियम फिल हुआ, फिर ट्राइकस्पिड वाल्व खुली, राइट वेंट्रिकल में गया, राइट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया, और ये पल्मोनरी आर्टरी में गया। पल्मोनरी आर्टरी एक गई राइट लंग की तरफ और एक गई लेफ्ट लंग की तरफ। वहाँ से राइट लंग से 2 वेन, पल्मोनरी वेन ऑक्सीजनेटेड होने के बाद पल्मोनरी आर्टरी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गया और लंग्स में ऑक्सीजनेटेड हुआ। ऑक्सीजनेटेड होने के बाद 4 पल्मोनरी वेन से लेफ्ट एट्रियम में, देखिए दो वेन यहाँ से राइट लंग से और 2 लेफ्ट से आई। कहाँ पे, लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट एट्रियम में बाइकस्पिड वाल्व यानी मिट्रल वाल्व, यहाँ से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से ये रहा एओर्टा, और एओर्टा से पूरे बॉडी में चला जाएगा। और यहाँ पे भी वाल्व होते हैं, आप लोगों को मैं बता दूँ एक बारी। जैसे इन दोनों के बीच में वाल्व है, राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल के बीच में, लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में यहाँ वाल्व है। यहाँ पे भी वाल्व होते हैं, पल्मोनरी आर्टरी। यहाँ पे होता है, कौन सा वाल्व होता है, सेमी लूनर वाल्व या पल्मोनरी वाल्व भी कह सकते हैं। यहाँ पे एओर्टिक वाल्व, ये यहाँ पे होती है एओर्टिक वाल्व, ये भी सेमी लूनर होते हैं। तो हो गया, समझ गए आप। एक बारी फिर से बता दूँ कि यहाँ पे होगी पल्मोनरी वाल्व और यहाँ पे होगी एओर्टिक वाल्व। ये किस लिए, कि जब ये ब्लड इधर से आए, ये भी यूनिडायरेक्शनल फ्लो होती है। वाल्व का मतलब ही होता है यूनिडायरेक्शनल फ्लो। तो ब्लड जो इसमें गई फिर रिटर्न बैक के पीछे ना आ जाए, इसके लिए ब्लड इसमें गई ना पल्मोनरी आर्टरी में, तो पीछे रिटर्न ना आ जाए, इसलिए। समझ गए। तो वाल्व पढ़ लिए, 4 वाल्व, और ये अब बाद में पढ़ लेंगे कभी, या अभी बता दो आप लोगों को। एम्ब्रोनिक हार्ट हैज ए स्मॉल ओपनिंग, फोरामेन ओवल इज प्रेजेंट इन इंटरएट्रियल सेप्टम विच आफ्टर बर्थ मॉडिफाइड टू फोसा ओवैलिस। तो हमारी एम्ब्रोनिक हार्ट जो बच्चों में हार्ट होती है, उस हार्ट में एक ओपनिंग होती है। कहाँ पे ओपनिंग होती है, इंटरएट्रियल सेप्टम। इंटरएट्रियल मतलब 2 एट्रिया के बीच में एक ओपनिंग होती है, बोलते हैं ना दिल में छेद, वही। तो बचपन में रहती है, सबको रहती है। तो फिर उसके बाद वो क्लोज हो जाता है, तो उसको बोलते हैं फोरामेन ओवल। और जब क्लोज हो जाएगा तो एक स्कार रह जाएगा, यहाँ पर धब्बा रह जाएगा, मतलब लगेगा कि हाँ वहाँ पे कुछ था पहले से, उसको फोसा ओवैलिस कहते हैं। और एम्ब्रोनिक हार्ट में एक स्मॉल डक्ट होती है, उसको डक्टस आर्टेरियस कहते हैं, ये भी बचपन में होती है। डक्टस आर्टेरियस एओर्टा से, मतलब पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा कनेक्टेड होते हैं, तो एओर्टा की ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में चली जाती है, ये होता है। फिर वो जब मतलब वहाँ से हट जाता है, मतलब बंद हो जाता है वो छेद, तो लिगामेंटम आर्टेरियोसम कहते हैं उसको। बंद होने के बाद लिगामेंटम आर्टेरियोसम, और इधर बंद होने के बाद फोसा ओवैलिस। चलिए, धन्यवाद।
थैंक यू सुनने के लिए। अब उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। इससे आप एक बार ट्राई कर लेना बना करके फ्लो कैसे होती है। उम्मीद है आप लोगों को समझ में भी आया होगा। आप लोगों ने ये समझ में आया, ये वाला आप लोगों को समझ में आया कि नहीं सही से? ये जो अभी मैं बता रहा था, एम्ब्रियोनिक हार्ट यानी कि जो एम्ब्रो जो मदर के उम्ब में, मदर के यूटेरस में जो बेबी रहते हैं उनके हार्ट की बात चल रही थी। तो उनके हार्ट में क्या होता है कि इंटर एट्रियल सेप्टम में छेद होती है, ओपनिंग होती है, उसको फोरामेन ओवेल कहते हैं। और इस छेद की वजह से लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम का ब्लड एक दूसरे में इंटर कर सकता है, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स होने लगता है। ये अंदर होता है एम्ब्रियो में, और जब बर्थ होता है बच्चे का तो वो सेप्टम क्लोज हो जाता है और ठीक होता है। अब किसी किसी का क्लोज नहीं हो पाता है, तो बोलते तो है, मूवी में आप लोग देखे होंगे कि बहुत बड़ा हुआ उसके बाद पता चला कि बच्चे का दिल में छेद है। यही छेद होती है जो कि सेप्टम उसकी क्लोज नहीं हो पाती है, इंटरएट्रियल सेप्टम, और वो क्लोज होने के बाद एक निशान छोड़ जाती है, उसको फोसा ओवैलिस कहते हैं। और एक और छेद होती है जैसे कि उसको डक्टस आर्टेरियोसस कहते हैं। वो कहाँ प्रेजेंट होती है? पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के बीच में। उससे क्या होगा कि पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा वो भी कम्युनिकेट करते हैं, मतलब कि ब्लड एक दूसरे में फ्लो हो जाती है, उससे भी हमारी डेथ हो सकती है। और वो जब ओपनिंग क्लोज हो जाती है तो उसको क्या बोलते हैं? लिगामेंटम आर्टेरियोसम। आप लोगों को दिखाते हैं, ये देखिए राइट एट्रियम, राइट वेंट, ये राइट एट्रियम, ये राइट लेफ्ट एट्रियम, ये दोनों के बीच में ओपनिंग रह जाएगा, तो ये हो जाएगा फोसा ओवैलिस, फोरामेन ओवेल, फोरामेन ओवेल, और क्लोज होने के बाद फोसा ओवैलिस कहेंगे उसको। तो इधर का ब्लड इधर एक दूसरे में मिक्स होता रहेगा, और इसको क्या कहते हैं? इंटर एट्रियल सेप्टम। ये जो यहाँ से यहाँ डिवाइड हुआ है, ये तो दो एट्रिया के बीच में ये जो डिवाइड है तभी तो चैम्बर बना है, तो इसको एट्रियल सेप्टम कहेंगे। और ये जो वेंट्रिकल के लेवल पे जो है इसको वेंट्रिकुलर सेप्टम कहेंगे। ये है, उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। और आगे देखते हैं। मैं जो कह रहा था, ये रहा एओर्टा, ठीक, एओर्टा, ये रहा पल्मोनरी आर्टरी, इन दोनों के बीच में ओपनिंग रहेगा और यहाँ पे जाएंगे, इसको बोलेंगे डक्टस आर्टेरियोसस। और ये जब बंद हो जाएगी ओपनिंग, उसको क्या कहेंगे? लिगामेंटम आर्टेरियोसम। ठीक है, तो ये रहा एम्ब्रियोनिक हार्ट भी आप लोगों को थोड़ा समझा दिया। आगे देखते हैं पाथवे ऑफ ब्लड फ्लो। ब्लड फ्लो कैसे चलती है? लेफ्ट वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड पंप हुई, एओर्टा में गई, एओर्टा से जाएगी आर्टरीज़ में, आर्टरी से आर्टेरियोल, मतलब कि सबसे बड़ी, मतलब मोटी वेन, बड़ी वेन एओर्टा, एओर्टा फिर वो डिवाइड होगी, आर्टरी में कन्वर्ट होगी, और फिर डिवाइड होगी, आर्टेरियोल में कन्वर्ट हो जाएगी, और आर्टेरियोल डिवाइड होने के बाद कैपिलरीज। कैपिलरीज के पास हमारा क्या होता है कि ये सिर्फ सिंगल लेयर क्या होता है? एंडोथेलियल लेयर। यहाँ पे ब्लड जो है बाहर निकलेगी, टिश्यू के पास जाएगी, और टिश्यू से जो भी डिऑक्सीनेटेड ब्लड होगा फिर रिटर्न आ जाएगी इसी में, और वो वेन्यूल में जाएंगी, वेन्यूल मिल करके और बड़े वेन बनाएंगे, और वही डिऑक्सीनेटेड ब्लड वेन से फिर वेना कावा, और वेना कावा से हमने पढ़ा है ना, इंफीरियर वेना कावा, सुपेरियर वेना कावा, वो राइट एट्रियम में ब्लड को डाल देगा। ऐसा होता है। अब हार्ट साउंड, हार्ट साउंड पढ़ेंगे। हमारी हार्ट जो है वो साउंड प्रोड्यूस करती है, तभी तो हमारे डॉक्टर स्टेथोस्कोप से आप देखे होंगे कि सुनते हैं हार्ट साउंड। वैसे हमारी हार्ट की 4 साउंड होती है, 4 अलग अलग प्रकार की आवाज़ें आती हैं, पर हम स्टेथोस्कोप से 2 साउंड क्लियरली सुन पाते हैं। एक पहला साउंड लब, दूसरा साउंड डब। डब, लब और डब, 2 साउंड हार्ट की साउंड होती है। ऐसे 4 होते हैं पर हम दो सुनते हैं, तो 2 की बात कर रहे हैं। तो पहला हार्ट साउंड और सेकेंड हार्ट साउंड। पहला हार्ट साउंड कौन आएगा? लब आएगा, और सेकेंड कौन आएगा? डब आएगा। तो हार्ट साउंड लब एंड डब, इसके बारे में देखेंगे। हार्ट साउंड लब, लब जो हार्ट आएगी, हार्ट की साउंड आएगी, उसकी इंटेंसिटी डब से कम होगी, पर ये लंबे टाइम के लिए आएगी और ये शॉर्ट टाइम के लिए आएगी, मतलब कि 0.15 सेकेंड के लिए और ये 0.1 सेकेंड के लिए। लब डब। और
ये कब आएगी, बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और ये कब आएगी, बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल। जब वेंट्रिकल सिस्टोल मैंने वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तब लब की साउंड आएगी, और जब वेंट्रिकल डायलेट करेगा, रिलैक्स होगा, तो डब की साउंड आएगी। कैसे ये साउंड कहाँ से आती है, कॉज्ड बाय क्लोजर ऑफ एवी वाल्व्स। एवी वाल्व्स मतलब आर्टेरियो वेंट्रिकुलर जो वाल्व्स हैं, जब वो क्लोज होंगे तो ये आवाज़ आएगी। और ये क्लोजर ऑफ सेमी लूनर वाल्व। सेमी लूनर वाल्व कौन से होते हैं, वही जो एओर्टिक वाल्व होते हैं और पल्मोनरी वाल्व होते हैं, वो दोनों क्लोज होंगे तो ऐसी आवाज़ आएगी डब की। आप उम्मीद है आपको समझ में आया होगा हार्ट साउंड। इसे आप लोगों को इधर एक बारी बता दूँ मैं, ये वाली वाल्व कब क्लोज होगी, जब ब्लड इधर से इधर आएगी, ठीक, और ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड को इधर जाना है पल्मोनरी आर्टरी में। तो जब इधर ब्लड जाना है तो इधर की तरफ बैक फ्लो ना हो जाए, उस टाइम पे ये क्लोज रहेगा, ठीक। तो उस टाइम पे जब ये क्लोज होगा, कब, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम। वेंट्रिकुलर सिस्टोल जब होगा इसका, तो ब्लड को इधर जाना है, तो ये वाली रास्ता बंद, तो जब ये बंद होगी तब हार्ट साउंड आएगी। कौन सी, पहली लब, ये भी एक साथ दोनों क्लोज होती हैं, एक साथ ब्लड इधर जाएगी तो क्लोज होगी, तो डब की, लब की साउंड आएगी। और डब की कब आएगी, वेंट्रिकुलर डायस्टोल के टाइम पे, वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो जब ये डायस्टोल ये जो रिलैक्स होगी वेंट्रिकल, तब ये जब डायस्टोल होगी तो ब्लड इधर से इधर आएगा, तो उस टाइम पे ये क्लोज रहेगा, ये दोनों वाल्व क्लोज रहेंगे। ये जब क्लोज होंगे तो ये क्लोज क्यों होंगे, क्योंकि जो ब्लड इधर जा चुकी है वो पीछे की तरफ ना आ पाए, पीछे की तरफ ना आ पाए। समझ में आया, एक बार फिर से बता दूँ, जो ब्लड यहाँ से इधर आ रही है, ठीक, कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो इधर जाएगी, ठीक, तो ये क्लोज रहेगा तभी तो, जब इधर से ब्लड इधर आता रहेगा तो ऊपर से नीचे की तरफ नहीं गिरेगा, ठीक। तो ये जब क्लोज होगा और ये, तो डब की साउंड आएगी। उम्मीद है आप लोगों को पूरी हार्ट साउंड और हार्ट का फ्लो समझ में आया होगा। एक बार ये फिर से देख ले आप, लास्ट रिवीजन करवा रहा हूँ आप लोगों का। बॉडी के हार्ट के लेवल से नीचे वाले पार्ट से इन्फेरियर वेना कावा ब्लड राइट एट्रियम में ला रही है, सुपेरियर वेना कावा राइट एट्रियम में ला रही है, और कोरोनरी साइनस वो भी राइट एट्रियम में ला रही है। उस ब्लड को राइट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ट्राइकस्पिड वाल्व के थ्रू अंदर आएगी। अंदर जब आएगी राइट वेंट्रिकल में, तो ये वाल्व क्लोज होगा और ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी, तो इसको क्लोज होने की वजह से ये वाल्व इसके पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लेफ्ट लंग राइट लंग, मतलब राइट लंग लेफ्ट लंग दोनों की तरफ चला जाएगा। यहाँ से लंग के पास जाने के बाद ब्लड ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड 4 वेंस के थ्रू, पल्मोनरी वेंस के थ्रू आएंगे लेफ्ट एट्रियम में, और लेफ्ट एट्रियम से बाइकस्पिड वाल्व के थ्रू लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो एओर्टा से पूरी बॉडी में चली जाएगी। उम्मीद है आप लोगों को अब सही से समझ में आ गया होगा फ्लो, ब्लड फ्लो। और चलिए अब लेक्चर को ख़त्म करते हैं। थैंक यू सुनने के लिए, और उम्मीद है कि आप लोगों को समझ भी आया होगा। धन्यवाद।